दोस्तों, कभी कभी हमें इतनी खांसी होने लगती है कि चाहे जितनी भी दवाई ले या खांसी दूर करने के लिए कोई भी उपचार अपना ले, हमारा खांसी रुकने का नाम नहीं लेता है। वैसे तो खांसी होने के अनेक कारण होते हैं, जैसे पेट में गर्मी के कारण सूखी खांसी, सर्दी जुकाम के कारण बलगम वाली खांसी आदि होते हैं। और ये खांसी बहुत तकलीफदायक भी होते हैं। अक्सर दवाई लेने के बाद भी खांसी ठीक नहीं होते हैं। इन परिस्थिति में आज हम एक ऐसे जड़ी की तांत्रिक प्रयोग बताएंगे जिसे प्रयोग करने से आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आज जो जड़ी के बारे में हम बताने जा रहे हैं उस जड़ी का नाम है छुई मुई। छुई मुई को बहुत लोग लाजवंती के नाम से भी जानते हैं। तो आइए जानते हैं छुई मुई से खांसी को कैसे दूर किया जाता है। दोस्तों, छुई मुई को प्रयोग करने के लिए किसी भी शनिवार या रविवार को स्नान करके इस पौधे के पास जाना है। छुई मुई के पौधे को नहा धो के उसके मूल में दूध चावल चढ़ा के आपके खांसी दूर करने की प्रार्थना करें और उसे औषधि के रूप में लेने की भी प्रार्थना करें। अब किसी लोहे की औजार की मदद से पौधे को जड़ सहित उखाड़ कर लाए और छुई मुई के जड़ को लाल या काले धागे के सहारे बांधकर गले में या बाजू में धारण करें। इसे धारण करने के 1-2 दिन बाद आपकी खांसी दूर हो जाएगी। दोस्तों, विभिन्न तरह की दर्द, चर्म रोग और बवासीर में भी इस लाजवंती का प्रयोग किया जाता है। इन सभी रोगों में छुई मुई का प्रयोग के बारे में जानने के लिए हमारे YouTube चैनल जड़ी बूटी आयुर्वेद आरोग्य ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम आपको इसी तरह की ज्ञान से भरी वीडियो देते रहेंगे। धन्यवाद।